Hello everyone, welcome to Manure. And today I'm here with the new success story, our student from the Manure. So she is Khushbu Jain, and she also appeared the BHCET, MHPCET exam this year. And her score is a 113 out of 150, right, Khushbu? Yes, sir. I scored 113. Okay, Khushbu. So first of all, congratulations. And after that, I'd like to know ki kaun sa college aap target kar rahe ho? Thank you very much. So I'm targeting for BTTC. Okay, BTTC, right? Yeah, BTT. Okay. So here I want to ask, it means other student bhi jan jayenge ki jo preparation strategy tha, especially everybody know ki there is a three section hai. English to ek alag hi hai, but reasoning and general knowledge and jo teacher aptitude test hai. So out of these three section या four section, which one is the difficult section and how you prepared it one by one? Difficult section, right? Sir? Right. GK was a little difficult because to keep up with the current affairs and the past, or static GK also, it's a little tough to remember all those. Okay. That is why that was a little tough. Okay. So it means as per you, GK was the tough. Okay, because this is a very vast section, right? It's include the so many things, history, geography, and polity. Everything is there, including the science-oriented content also, right? So what was your preparation strategy to prepare for the GK section? I joined Manure's course workshop, 10-day workshop. Okay. So in there was GK class, no? So right. I went through that also. And then I took mock test also. So in mock test also there was GK section, right? Correct. So I did those questions also. So how you know about the Manure? I searched it on YouTube, sir. Okay, so from the YouTube, it means you know about the Manure and you decided to join us. I found it on YouTube only. Okay, and how was the mock test? It means jo mock test ka label tha as per the actual exams. क्योंकि आपने मॉक टेस्ट भी अपीयर किया एंड आपने एक्चुअल एग्जाम भी अपीयर किया एंड एक्चुअल एग्जाम इस ईयर थोड़ा सा रैंडम क्वेश्चंस का अरेंजमेंट था, राइट? सर, एकदम इजी पेपर था, मतलब ऐसा है ना, मॉक टेस्ट में और प्रीवियस पेपर्स है ना थोड़े टफ थे, करेक्ट, पर मॉक ये जो एग्जाम था ना वो काफी इजी लेवल का लग रहा था, राइट? क्योंकि मैंने भी एग्जाम अपीयर किया था, तो कुछ क्वेश्चंस काफी इजी, जो स्पेशली जीके के, स्टैटिक जीके के जो आप बोले थोड़ा सा डिफिकल्ट था, बट वो स्कूलिंग लेवल्स के क्वेश्चन थे. एंड व्हाट अबाउट द रीजनिंग सेक्शन? रीजनिंग सेक्शन में वो क्वांटिटेटिव एबिलिटी, वो होता ना ग्राफ्स के, सो वो परसेंटेज टाइप क्वेश्चंस आए थे. एंड इस बार न्यू मैथ्स था. मैथ कभी सुना नहीं है ना, लाइक वी हैव डन इंग्लिश एंड देन स्टैटिक एंड लॉजिक, तो मैथ्स न्यू था. मैथ के कुछ क्वेश्चन ओके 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 सो जो आपका प्रिपरेशन स्ट्रेटजी था, इट मींस आर यू वर्किंग या हाउ इज इट? आई एम अ ट्यूटर, होम ट्यूटर. ओके, होम ट्यूटर. सो उसके साथ इट मींस आप इसको भी प्रिपेयर करते हैं एंट्रेंस एग्जाम्स का. सो कितने मंथ आपने प्रिपरेशन किया था बिफोर अपीयर द एक्चुअल एग्जाम? पहले एग्जाम ऐसा था ना कि मई या जून में होएगा, सो आई स्टार्टेड प्रिपेयरिंग इन फेब्रुवरी, आई थिंक. ओके, फेब्रुवरी से आपने स्टार्ट करा है. मतलब ऐसे 1 hour 2 hour I used to do because I found that easy. I like logic, no? So I used to solve that. Okay. But then फिर इधर कभी आया जुलाई और अगस्त में एप्लीकेशन आया, no? So then I started studying properly. Okay. And then when I joined this Manure workshop, no? Then I started studying for like 4 hours 5 hours because 2 hours in the class and then a little more revision and all that. ओके सो हियर इज माय क्वेश्चन कि एक तो ये क्वेश्चन होगा कि इफ एनीवन वांट टू अपीयर द बीएचसीटी एंड वांट टू गेट अ गुड स्कोर, सो कितने मंथ पहले प्रिपरेशन स्टार्ट करना चाहिए एज पर यू? जो भी आपने सेक्शन देखा, आपके स्कोर भी काफी अच्छे हैं, तो कितने मंथ पहले प्रिपरेशन स्टार्ट करना चाहिए? एंड सेकेंड क्वेश्चन इज, इन दिस प्रिपरेशन जो आपने पूरा प्रिपरेशन किया, हाउ द मैनुअल कंटेंट हेल्प यू? कितना तक हेल्प किया आपको इसके प्रिपरेशन के लिए? So now for English and logic and all that, if somebody is like very comfortable, no, so they can do it in 2 or 3 months also. But for GK, you require a lot of time to do because you cannot remember that easily, right? That is why for GK, it would take more than 5-6 months or maybe more than that.
एनी सजेशन फॉर द एस्पिरेंट जो अपीयर करना चाहते कि वो जीके को कैसे प्रिपेयर करे, क्योंकि सबसे ज्यादा क्वेश्चन मुझे यही आता है. आई तो वेंट थ्रू योर नोट्स ओनली, सो दैट इज व्हाई दे आर द बेस्ट. Note that is the best. Great. That is a great compliment for us, right? So it means जो हमने design किया है current affair and static के लिए, that is a best बोल सकते हो आप. I have been to the workshop. So in that you have explained it very well. You explain about that Olympics also and also question came from that. So correct, I found correct. It really helpful. मैंने भी exam appear किया था, तो मैंने वो सारे question देखे थे, उसका analysis भी किया था कि जो हमने guess किया था, most of the questions उसमें आए थे, right? टारगेट कर रहे थे आप एक बार बता दो, एंड जो भी इस एग्जाम्स को प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए कुछ सजेशन आपके एंड से. आई एम टारगेटिंग फॉर द टॉप कॉलेज, बॉम्बे टीचर्स ट्रेनिंग कॉलेज. सजेशन वुड बी दैट यू प्रैक्टिस एवरी डे, एंड यू नो बहुत ऐसे बराबर किधर है नहीं नोट्स एंड डिटेल्स के बारे में. So, maneuver में आपको सब मिल जाता है. I suggest correct. If you मैंने थोड़ी late हो गई थी, neither I would have purchased your course only. It means एक जगह सब बराबर नहीं मिल रहा है, सब कुछ books में कुछ अलग है, कुछ books में कुछ अलग है, so it's very difficult. And there are lots of errors also in books. Right. And अगर एक जगह से सब मिल जाए ना तो it is good to study. हाँ, एक्चुअली वो डिफिकल्ट नहीं होता है. दैट्स व्हाई ना कोचिंग क्लास हेल्प यू, कि जब आप प्रिपरेशन स्टार्ट करते हो तो इफ द राइट मटेरियल, आपने देखा होगा मैं बहुत बार ऐसा एक्सप्लेन भी करता हूँ कि राइट मटेरियल के साथ आप राइट टाइम पे प्रिपरेशन स्टार्ट करो, सो इट विल टेक लेस टाइम एंड यू विल गेट अ गुड स्कोर. ये बेनिफिट होता है अगर से आप राइट मटेरियल के साथ प्रिपरेशन करो. अननेसेसरी अगर से आप रैंडम मटेरियल के साथ कर रहे हो तो आपका टाइम भी वेस्ट होता है एंड बहुत मतलब चांसेस भी कम होते हैं कि आप इस अच्छा स्कोर करो. मतलब इट मींस कि एक अच्छा एफर्ट देने के बाद भी गुड स्कोर नहीं हो पाता है अगर से आपने राइट मटेरियल राइट गाइडेंस के साथ स्टार्ट नहीं किया. राइट, गाइडेंस इज इंपॉर्टेंट. ओके. सो एंड फाइनली व्हाट यू वांट टू से अबाउट द मैन्यूवर? इट्स अ नाइस प्लेटफॉर्म, इट हेल्प मी अ लॉट. इट हेल्प मी अ लॉट इन जीके स्पेशली. सो हैड यू अटेंडेड माय सेशन? कितनी बार अटेंड किया? सिर्फ ओवरव्यू एंड एनी अदर सेशन आल्सो? नो, आई अटेंडेड ओवर दिस 10 डेज वर देयर ना, उसमें तो सर का फेस दिखा नहीं, तो मुझे याद नहीं आपने पढ़ाया कि नहीं पढ़ाया. ओके, आई थिंक वन वाज सर नेम स्टार्ट्स फ्रॉम एस, आई डोंट रिमेम्बर. एस, हां, तो उन्होंने पढ़ाए थे. ओके ओके, ही आल्सो टॉट वेरी नाइसली, ही क्लियर्ड ऑल द डाउट्स आल्सो. ओके, खुशबू, thanks to share your experience about the maneuver and about your entrance exam, and finally best of luck, and jo aap college wish kar rahe ho, jo select kiye ho aapko mil jaye. Cap round to abhi start ho gaya hoga na, apne form fill kar diya? Ha, form fill kar diya, alphabetical merit list pe aa gayi hai na. Ha, alphabetical merit list 31st aa jayega na, 31st ko list. Okay, yeah, thank you to connect with us. चलो, बाय बाय. थैंक यू. या बाय.